सूखी खांसी को एक ही बार में जड़ से खत्म करने के लिए आपको बेहतरीन सा उपाय बता रही हूँ। ये जो नुस्खा हमारा आज का है ना दोस्तों, ये आपको एक चीज के साथ में ही करना है और सूखी खांसी चाहे आपकी कितनी ही पुरानी क्यों ना हो, जड़ से ठीक हो जाएगी। इस नुस्खे को बनाने में आपको 2 मिनट का टाइम भी नहीं लगेगा और एक बार बनाकर ही आपको इसको इस्तेमाल करना है। आप चाहे कितने ही परेशान हो ड्राई कफ से यानी कि सूखी खांसी से, बिल्कुल जड़ से ठीक हो जाएगी। इतना बढ़िया नुस्खा है दोस्तों कि जहाँ पे आप दवाई खा खा के पहले परेशान हो चुके हो और सूखी खांसी जो होती है ना, जल्दी से जाती ही नहीं है। कभी ही आपने सुना होगा या आजमाया होगा कि दवा से आपकी सूखी खांसी गई है। ये जो नुस्खा है ना, एक भी पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है और आपकी सूखी खांसी एकदम ऐसे गायब हो जाएगी नुस्खा आजमाते ही, जैसे कभी आपको हुई नहीं थी। ये जो नुस्खा है, आजमाया हुआ नुस्खा आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ दोस्तों। हमारे इधर एक आंटी थी, उनको खांस खांस कर गला पूरी तरह से छिल गया था और एकदम आवाज़ निकलनी ही बंद हो गई थी। उन्होंने दूर दूर तक की खूब सारी दवाइयाँ खाई लेकिन उनको फ़ायदा नहीं हो रहा था। और फिर उन्होंने हमारा ये नुस्खा आजमाया। 3 दिन में ही एकदम जड़ से खत्म हो गई खांसी की समस्या दोस्तों, बिल्कुल ठीक हो गई वो आंटी। जब उन्होंने अपना एक्सपीरियंस नुस्खे के बारे में हमारे साथ शेयर किया तो हमें बहुत अच्छा लगा, जानकर खुशी हुई कि हमारे छोटे छोटे जो नुस्खे हैं ये इतने ज़्यादा फायदेमंद साबित हो रहे हैं दोस्तों। सभी को बहुत ज़्यादा फायदा मिल रहा है अगर कोई अच्छे से अपना रहा है। तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ क्योंकि ये जो समस्या होती है ना, खासकर सर्दियों के मौसम में, खासकर जब ये मौसम बदलता है, इस समय बहुत ज़्यादा परेशान करती है सभी को। और एक बार हो जाती है तो पूरी सर्दियों में परेशान करके रख देती है। तो आज जो नुस्खा आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ, ये आप घर में बनाकर और 5 मिनट के अंदर ही इसे आप आजमा सकते हो। आपको खुद ब खुद जो है फ़ायदा नज़र आ जाएगा। और अगर आपको नुस्खा पसंद आता है, आपको फ़ायदा होता है, तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करो वीडियो को, क्योंकि छोटे छोटे नुस्खों से ना तो ज़्यादा पैसे खर्च होते हैं, ना समय खर्च होता है और ना ही भागदौड़ होती है दोस्तों। और ये नुस्खे बहुत ज़्यादा फ़ायदा करते हैं। तो आपका शेयर करने में कुछ भी नहीं लगता है, सिर्फ आप इसे शेयर करें, फ्री में है। तो अब नुस्खा जान लेते हैं किस तरीके से तैयार करना है। इस नुस्खे को आप 2 चीज़ों से तैयार कर सकते हो दोस्तों। सबसे पहले तो मैं आपको सजेस्ट करूंगी आप इसे काली मिर्ची के साथ में आजमाएं। अगर बाई चांस कभी कभार क्या होता है, काली मिर्च कभी कभी घर में नहीं होती है तो कोई बात नहीं है, घबराने की बात नहीं है। लहसुन तो रखा होगा घर में, सभी के घर में आसानी से मिल जाता है। दोनों में से एक चीज़ आपको लेनी है, कौन सी भी चीज़ आप ले लें। अच्छा, इस नुस्खे की खास बात यह है दोस्तों कि बहुत ज़्यादा मात्रा में आपको नहीं बनाना होता है और बहुत दिनों तक इस्तेमाल नहीं करना होता है। एक बार बनाकर आप इसे 2-3 दिन तक इस्तेमाल करेंगे तो ही आपको पूरा पूरा फ़ायदा मिल जाएगा। ये सूखी खांसी को एकदम जड़ से ठीक करने के लिए बहुत उपयोगी है। तो इसमें आपको एक बार में आपको आधा चम्मच काली मिर्च ले लेनी है, बहुत ज़्यादा मिर्च नहीं लेनी है, आधा चम्मच। उसको आप तवे पे डाल लेना और उनको हल्का सा किसी चीज़ से हल्का सा तोड़ लेना बड़े बड़े टुकड़ों में, यानी कि बहुत बारीक नहीं करना है पाउडर, बस एक काली मिर्च के 2-3 टुकड़े हो जाएं इस तरह के। इसके लिए आपको लोहे का तवा या लोहे की कढ़ाई एकदम साफ सुथरी करके, या फिर स्टील के बर्तन में भी बना सकते हो आप इसे सिल्वर या एल्यूमिनियम के बर्तन में ना बनाना। लोहे की कढ़ाई या फिर स्टील का बर्तन इस तरीके से लेना, उस पे आपको ये बनाना है नुस्खा दोस्तों। इसके साथ में काली मिर्च के साथ में आपको बिल्कुल थोड़ा सा घी लगेगा, शुद्ध देसी घी का इस्तेमाल करना है इसमें आपको, क्योंकि सूखी खांसी है। अगर कफ वाली होती तो घी का इस्तेमाल नहीं करते हैं। कफ वाला भी आपको बताऊंगी मैं दूसरा नुस्खा, लेकिन इसमें स्पेशल मैंने सूखी खांसी के लिए बताया है, जिससे आप कंफ्यूज ना हो, अच्छे से बना कर ले सके। बिल्कुल थोड़ा सा, यानी कि चम्मच का 10वां हिस्सा आपको थोड़ा सा घी लेना है, 5 से 7 ड्रॉप। वो घी आपको काली मिर्ची के ऊपर डाल लेना है। अगर आप लहसुन के साथ में बना रहे हैं तो लहसुन का आप छिलका हटा के लहसुन को अच्छे से धो लेना, उसके बाद में इसके स्लाइस कट करना और फिर जैसे काली मिर्च आपने तवे पे या कढ़ाई में डाली है उसी तरीके से आपको लहसुन डाल लेना है। और लहसुन ले रहे हो, काली मिर्च ले रहे हो, घी लेना दोनों के साथ में जरूरी है, थोड़ा सा, बहुत ज्यादा मात्रा में नहीं। थोड़ा सा घी डालकर बिल्कुल धीमी आंच पर सेक कर लेना है। अगर आप लहसुन के साथ में बना रहे हैं तो 1 मिनट का टाइम लगेगा इसको सीखने में। अगर आप काली मिर्च के साथ में बना रहे हो तो 20 से 30 सेकंड लगता है बस। जैसे ही खुशबू आनी शुरू हो जाएगी काली मिर्च से, आप गैस का फ्लेम बंद करके तुरंत इसे दूसरी कटोरी में निकाल लेना, जिससे कि ये ओवर कुक ना हो, ज़्यादा जल ना जाए। इसी तरीके से लहसुन में हल्का सा आपको कलर लाना है।
हल्का ब्राउन सा कलर आ जाए जब तक आप लहसुन को सेक लेना और फिर तुरंत कटोरी में निकाल लेना। ओवर कुक नहीं करना है आपको। बस इसको बनाकर एक बार आपको रख लेना है और इसे आप रोजाना दिन में 2 से 3 बार, 2 काली मिर्च के जितना, ज़्यादा नहीं, भर भर के 2 काली मिर्च के जितना अपने मुंह में रखना और इसे आप कम से कम 15 से 20 मिनट चबाना दोस्तों। एक बार आप सुबह चबा ले जब आपको फुर्सत लगे, एक बार आप दोपहर में, और एक बार आपको ये नुस्खा रात को सोने से पहले। इससे पूरा तो गले का इन्फेक्शन खत्म हो जाता है, ठीक हो जाता है। जो कांटे से चुभते हैं, स्वेलिंग आ रही है आपको, कुछ भी निगलते हैं, खाना खाते हैं तो ऐसे लगता है कुछ अटका हुआ है, पूरा क्लियर हो जाता है गला और श्वास नली दोस्तों। और जितना भी कफ जमा होता है ना अंदर, वो भी पूरा निकल जाता है धीरे धीरे। और आपको खांसी तो बिल्कुल भी नहीं आएगी। सूखी खांसी जो एक बार शुरू हो जाए ना और रात भर निकल जाए, सोने नहीं दे। आप एक बार, अगर किसी को ऐसा हो रहा है खांसी आ रही, तो रात को आप तुरंत इसे उठकर 2 काली मिर्ची के जितना ये मिश्रण चबा ले। लहसुन ले रही हैं तो आप आधा लहसुन के जितना मिश्रण 15-20 मिनट तक चबाएं, जिससे कि इसका जो रस है वो पूरा गले में लगे। आपकी एकदम बंद हो जाएगी, चाहे कितनी ही भयंकर और लगातार खांसी चल रही हो, बिल्कुल तुरंत फायदा होता है दोस्तों। लेकिन एक चीज ध्यान रखनी है इस नुस्खे के साथ में, जब भी आप ये नुस्खा आजमाएं तो आपको इसके ऊपर से ठंडा पानी नहीं पीना है। अगर आप पानी वगैरह पीना चाहते हैं तो पहले पी ले, खाना खा ले, और रात को सोने से पहले आपको ये नुस्खा एक बार आजमा कर सोना है। अगर आप कुल्ला करना चाहते हैं तो गुनगुने पानी से कुल्ला करके सो सकते हो। आपको पूरी रात खांसी भी नहीं आएगी और जो कफ जमा है वो भी धीरे धीरे करके निकल जाएगा दोस्तों। वैसे मैंने जो ज़्यादा कफ जिसको जमा होता है ना, बार बार तकलीफ देता है, उसके लिए भी मैंने नुस्खा शेयर किया हुआ है। आप चाहें तो मेरे चैनल पे जाके देख सकते हो और उसे आजमा कर एकदम कफ को आप 3-4 दिन में ही जड़ से वार कर सकते हो। लेकिन ये सूखी खांसी का नुस्खा है, अगर किसी को है सूखी खांसी की समस्या तो ज़रूर आजमाएं। इसके साथ में ठंडी चीज़ों के आपको खासकर परहेज रखने हैं, ठंडी चीज़ें नहीं खानी है। फ्रिज की चीज़ें खाते हैं, कोल्ड ड्रिंक पीते हैं, आइसक्रीम खाते हैं, इस तरह की चीज़ें खाने से जो है खांसी की समस्या और ज़्यादा बढ़ जाती है, तो उनका आपको खासकर ध्यान रखना है। जब भी आप ये नुस्खे आजमाते हैं दोस्तों, अगर आपको फ़ायदा मिलता है तो अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर ज़रूर करें। क्या होता है कि हम बताते हैं ना, उससे ज़्यादा जो है ना सभी विश्वास करते हैं आपके कमेंट के ऊपर। तो आप कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आपको फ़ायदा होता है तो ज़रूर बताएं। एक चीज़ का आपको और ध्यान रखना है, जब भी आप ये नुस्खा आजमाने लगे ना दोस्तों, तो इसको आपको लगातार आजमाना है। ऐसा नहीं है कि आज आपने सुबह ले लिया, शाम को नहीं लिया, दोपहर में नहीं लिया, कल आप लेंगे एक बार, तो इस तरीके से कोई भी चीज़ फ़ायदा नहीं करती। ऐसे तो जो आप दवाइयाँ लेकर आते हैं ना डॉक्टर से, चाहे कितनी अच्छी दवाइयाँ लेकर आए, वो भी फ़ायदा नहीं करेंगी। और साथ के साथ दवाइयाँ जो है ना इस तरह की समस्या में उतना ज़्यादा फ़ायदा नहीं करती हैं जितना ये नुस्खे फ़ायदा करते हैं। तो आजमा सकते हो। ये था हमारा आज का नुस्खा। अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट, और चैनल पर अगर आप पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।